दोस्तों क्या होगा अगर गाड़ी के ऊपर ट्रैक्टर को ही गिरा दिया जाए। तो चलिए देखते हैं इस वीडियो के अंदर। तो ये एक्सपेरिमेंट किया अपने अमित भाई बोले तो क्रेजी एक्सवाईजेड यूट्यूब चैनल वालों ने। तो इन्होंने सबसे पहले एक पुरानी गाड़ी ली और ट्रैक्टर को एक क्रेन की मदद से ऊपर लाया, ऊपर खींचा गया। और जब ये ट्रैक्टर 100 फुट ऊपर चला गया तो इसको गिरा दिया गया इस गाड़ी के ऊपर, ओमनी गाड़ी के ऊपर, जो कि क्रेजी एक्सवाईजेड ने पुरानी गाड़ी ली थी। और उसके बाद ये ट्रैक्टर ने जब ये गिरा तो इस गाड़ी का तो बहुत ज़्यादा बुरा हाल हो गया। जैसा कि आप देख सकते हैं वीडियो के अंदर, ये गाड़ी बीच में से धंस गई है, वो बहुत ज़्यादा नीचे हो चुकी है इसकी हाइट। आप बताएं कैसा लगा आपको ये एक्सपेरिमेंट।